नमस्कार दोस्तों। भारत और ऑस्ट्रेलिया के खेले जाने वाले पहले टी20 मैच में क्या हुआ उस पर हम विशेष थोड़ा सा हम बात करेंगे। बताया जाता है सूत्रों के मुताबिक कि भारत ने पहली बैटिंग करते हुए 97 रन पर एक विकेट खोने के बाद जो है यह जो टी20 रद्द कर दिया गया, क्योंकि बताया जाता है सूत्रों के मुताबिक कि यहाँ पे जो है बारिश हो गई थी, जिसके चलते जो है आगे मैच नहीं बढ़ा पाया दोस्तों। अगले मैच जो है 31 अक्टूबर को खेला जाएगा। तो ये थी अपडेट दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहला टी20 जो है रद्द हो गया है बारिश के कारण दोस्तों। तो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगला टी20 मैच देखने के लिए दोस्तों आप जो है 31 अक्टूबर को आपको देख सकते हैं स्टार स्पोर्ट, जो भी बहुत सारे चैनल है उस पर।